दोस्तों यहाँ पर ये लड़की अपने दोस्त के लिए गिफ्ट रैप कर रही थी, तभी गिफ्ट से केक गिर जाता है, जिसके बाद ये कुत्ता भागते हुए जाता है और नया गिफ्ट लेकर ये लड़की को दे देता है। जिसके बाद ये लड़की बहुत खुश हो जाती है और अपने दोस्त के बर्थडे में जाती है और वहाँ पर जाके केक कटने के बाद ये लड़की अपने दोस्त को गिफ्ट दे देती है। जिसके बाद इस लड़की के दोस्त ने गिफ्ट को खोला तो उसे देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। मगर उससे पहले है मेरे भोलेनाथ, जो भी इस वीडियो को देख रहा है उसकी मम्मी पापा की उम्र लंबी कर देना, लेकिन उसके लिए करना क्या होगा, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव लिखना होगा। गाइस जैसे ही इस लड़की के दोस्त ने गिफ्ट खोला, इसमें से तो एक डरावना सा टॉय निकलता है, जिसके बाद ये लड़की की दोस्त काफी ज्यादा डर जाती है।